Good morning everyone, this is Sema Smita and today we are going to do the comprehension part of the chapter number 5, Harry Potter and his magical friends from the book New Oxford Modern English Class 4th. Okay, so comprehension को start करने से पहले अगर आप मेरे channel पे नए हैं या फिर अभी तक आपने मेरे channel को subscribe नहीं किया है तो please subscribe कर दीजिए और video अगर पसंद आए तो like जरूर करें. तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं. कम्प्रीहेंसन नंबर 1, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन. ए, वेयर डिड जेके रॉलिंग्स गेट द इंस्पिरेशन फ्रॉम द अमेजिंग क्रिएचर्स फ्रॉम. इसका आंसर मैंने कॉपी में लिख लिया है. एज वेल एज यूजिंग हर इमेजिनेशन रॉलिंग हैज यूज्ड द मैथोलॉजीज ऑफ सेवरल कंट्रीज इंक्लूडिंग ग्रीस रोम एंड चाइना एंड ब्रॉट देम टू लाइफ इन हर बुक्स. बी, व्हाट डू मेयर पीपल लुक लाइक. मेयर पीपल आर हाफ ह्यूमन एंड हाफ फिश विद ए फिश टेल्स एंड फिन्स एज देयर लोअर बॉडी. सी, व्हाट डू वी लर्न अबाउट ग्रिंडलोस. ग्रिंडलोस आर स्मॉल हॉर्न क्रूल वाटर डेमन्स. डी, व्हाट इज अनयूजुअल अबाउट द फोनिक्स टेल फीचर. फेदर, द फेदर इन द फोनिक्स टेल आर हॉट टू टच. ई, हु इज हैग्रिड. हैग्रिड इज द गेम कीपर ऑफ Hogwarts. F, what is Cerberus and what did it do? Cerberus is a three-headed dog mentioned in Greek mythology. He guards the gates of the underworld. G, which of the mythical animals can fly? Hippogriff, dragon, owl and phoenix can fly. Then number H, what job do the owls in the magical world do? Owls carry letters and newspaper in the magical world. These questions are more difficult. Discuss them. J, which of the creatures are dangerous? Why? Dragons and the three-headed dog are dangerous creatures. J का answer मैं नहीं बता रही हूँ क्योंकि ये owl का ये craft बनाने वाला था तो मैं इसको छोड़ रही हूँ. Then number 2, which creatures from the passage above is being described here? They guard the doors of the underworld. कौन guard करते थे? Cerberus. They hatch out of the eggs and breathe fire. Dragons. These useful pets like to sleep in the daytime. Owls. They look like a cross between a horse and an eagle. Hippogriff. They have the lower body of the fish. Mere people. Then number 3. Answer the following questions about this line from the story. Number 8. Its plumage glows in the dark. Number 8. What is being described here? The answer is here. Phoenix feather are being described here. What magical feature powers does it have? Phoenixes have the magical power to be reborn after death. When the bird dies, it suddenly bursts into flames, but then rises from the ashes. See, what creatures does it help Harry defeat? Harry defeats the basilisks in Harry Potter and the Chamber of Secrets with the help of a phoenix, the pet of Albus Dumbledore, the great headmaster of Hogwarts School. Then working with words. Match the following. A, this is the man who meet me on the road. This is the map which helped me to find the cave. This is the path which he helped me to take. This is the story I know you will not believe. This is the wicked serpent which lived at the mouth of the cave. This is the skin of the serpent which I brought back to show you. Okay. Then learning with about language. Subject and predicate. हम सबको पता है कि सेंटेंस में एक सेंटेंस में सब्जेक्ट होता है और प्रेडिकेट होता है. सब्जेक्ट, द बॉय वेंट टू स्कूल.
सब्जेक्ट क्या है, द बॉय, जो कि द पर्सन और थिंग वी आर टॉकिंग अबाउट, जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं. प्रेडिकेट वेंट टू स्कूल, व्हाट हैपेंस टू द सब्जेक्ट और द सब्जेक्ट डिड. सब्जेक्ट को छोड़ के बाकी जो बच्चा उसको प्रेडिकेट बोला जाता है, और सब्जेक्ट मतलब जो कि नाउन है वो क्या कर रहा है और सब्जेक्ट किस बारे में ये बताता है. तो नंबर वन में डिवाइड द फॉलोइंग इनटू सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट. ए, माय फादर क्लाइम्ड अ वेरी हाई माउंटेन यस्टरडे. माय फादर सब्जेक्ट है, क्लाइम्ड ए वेरी हाई माउंटेन ऑन यस्टरडे, ये प्रेडिकेट है. माय सिस्टर वेंट विथ हिम ऑल्दो इट वाज स्नोइंग. माय सिस्टर इज सब्जेक्ट, देन रेस्ट पार्ट इज प्रेडिकेट. माय फादर स्लिप्ड ऑन ए रॉक एंड हर्ट हिज एंकल. माय फादर इज सब्जेक्ट एंड रेस्ट पार्ट इज द प्रेडिकेट. माय सिस्टर बाउंड ऑफ द एंकल विद अ पीस ऑफ क्लॉथ. माय सिस्टर इज सब्जेक्ट एंड फादर इज प्रेडिकेट. सी हेल्प माय फादर टू कम डाउन द माउंटेन. सी इज द सब्जेक्ट एंड रेस्ट पार्ट इज द प्रेडिकेट. आवर फैमिली वॉज वेरी ग्लैड टू सी देम अगेन. आवर फैमिली इज द सब्जेक्ट एंड रेस्ट पार्ट इज द प्रेडिकेट. समटाइम्स द सब्जेक्ट कंसिस्ट ऑफ नंबर ऑफ नाउंस. एग्जाम्पल, द बॉयज एंड द गर्ल्स प्लेड नियर द स्कूल. सब्जेक्ट द बॉयज एंड द गर्ल्स, यहाँ पे बॉयज और गर्ल्स दोनों सब्जेक्ट हैं. प्रेडिकेट, प्लेड नेवर नियर द स्कूल. कई कई जगह में एक से ज़्यादा नाउन्स होते हैं सब्जेक्ट में, जैसे कि यहाँ पे बॉय गर्ल दो नाउन हैं और बाकी को प्रेडिकेट बोलते हैं, है ना. टर्न ओवर द पेज. नंबर टू, फाइंड द सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट इन द फॉलोइंग. ए, आवर ओल्ड बिल्डिंग्स टेम्पल एंड मॉस्क्यूज आर टू बी फाउंड ऑल ओवर इंडिया. ओल्ड बिल्डिंग टेम्पल एंड मॉस्क्यूज आर द सब्जेक्ट, द रेस्ट पार्ट आर द प्रेडिकेट. द मैन हु लिव्स नेक्स्ट डोर इज माई ग्रैंड फादर. द मैन हु लिव्स इन द नेक्स्ट डोर इज माई ग्रैंड फादर. माई फादर एंड मदर एंड बोथ माई ब्रदर्स विल अटेंड द वेडिंग. माई फादर एंड मदर एंड बोथ माई ब्रदर्स आर सब्जेक्ट एंड रेस्ट पार्ट इज द प्रेडिकेट. डी, सी डज नॉट लिव विद हर फैमिली. सी इज द सब्जेक्ट एंड रेस्ट पार्ट इज द प्रेडिकेट. अनिल एंड दिलीप रोड टू अरुण लास्ट वीक. अनिल एंड दिलीप इज द सब्जेक्ट एंड रेस्ट पार्ट इज द प्रेडिकेट. द मैंगोज एंड ग्रोवर्स हैव बिकम राइप. द मैंगोज एंड ग्रोवर्स आर द सब्जेक्ट हियर एंड हैव बिकम राइप इज द प्रेडिकेट. ओके, तो आज के लिए बस इतना ही. आज हमने कॉम्प्रिहेंशन का सारा क्वेश्चन आंसर और सारा एक्टिविटी खत्म किया. तो आज के लिए बस इतना ही. नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट चैप्टर के क्वेश्चन आंसर करेंगे. तो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और क्लासमेट्स के साथ इसको शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें. थैंक यू, हैव ए नाइस डे.